ये जो तुम लोग पूरी पूरी रात अपने कानों के अंदर एयरबड्स लगा के बैठे रहते हो ना, सुन लो कि बहुत तेज आवाज तुम्हारे कान का एयर ड्रम फाड़ सकती है। ये इस वजह से होता है क्योंकि इन साउंड वेव्स का प्रेशर तुम्हारे कान के अंदर की हवा से बहुत ज्यादा होता है, और जब ये प्रेशर बढ़ता है तो तुम्हारे एयर ड्रम को नुकसान होता है, जो कि नाजुक मेम्ब्रेन को फाड़ देता है। और अगर ऐसा हो जाता है तो तुम लोगों को इस कान से सुनाई देना बंद हो जाएगा, जबकि इस कान के अंदर एक पेनफुल रिंग सुनाई देना शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से बहुत दर्द होगा। लेकिन इसकी अच्छी बात यह है कि ये एयर ड्रम टाइम के साथ ठीक हो जाएगा, पर इसे ठीक होने में कुछ हफ्तों का टाइम लग सकता है। तो तुम लोग कुछ हफ्तों तक के एक कान से या फिर दोनों कानों से बेरे हो जाओगे।